स्टेथोस्कोप के दो मेजर पार्ट्स होते हैं। एक तो वैसे अगर हम इसके पार्ट्स देखें, ईयर पीस होती हैं, ये ट्यूब होती है, और जो स्मॉल डायमीटर के साथ है उसे बेल कहते हैं, जिसका लार्ज डायमीटर होती है वो डायाफ्राम होती है। अब हम डिफरेंस देखेंगे कि बेल कब हम यूज़ करते हैं और डायाफ्राम कब यूज़ करते हैं। द बेल इज़ मोस्ट इफेक्टिव एट द बेल इज़ मोस्ट इफेक्टिव at transmitting lower frequency sounds, while the diaphragm is most effective at transmitting higher frequency sounds. बेल हम यूज़ करते हैं लो फ्रीक्वेंसी साउंड्स के लिए और डायफ्राम हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स के लिए। अब इसमें भी हम देख लेते हैं बेसिक डिफरेंस हमें क्या मिलता है बेल और डायफ्राम का। तो बेल एंड डायफ्राम, द बेल स्मॉलर और कनकेव एरिया जो होता है वो बेल है, डिज़ाइन टू कैप्चर लो फ्रिक्वेंसी साउंड्स सच एज हार्ट्स मरमर्स। लेकिन जो डायफ्राम है वो लार्ज और फ्लैट होता है, ऑप्टिमाइज्ड फॉर द हाई फ्रिक्वेंसी साउंड्स, मेकिंग इट क्लियर फॉर लिसनिंग टू द ब्रेथ, बाउल एंड नॉर्मल हार्ट साउंड्स। बेल मोस्टली हम चिल्ड्रन में यूज़ कर रही होती हैं क्योंकि उनमें लो फ्रिक्वेंसी साउंड्स होती हैं, और डायफ्राम हम एडल्ट्स में यूज़ कर रहे होते हैं। सेकंड हमने इंडिकेशन देखी है बेल हम मरमर्स के लिए भी कर रहे होते हैं, मरमर्स को अस्कल्टेट करने के लिए। और बाकी जितनी भी हमारे पास हाई फ्रिक्वेंसी साउंड्स है, चाहे वो नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स हैं, बाउल साउंड्स हैं, नॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, उसके लिए हम डायफ्राम यूज़ करते हैं।